नमस्कार दोस्तों, भट्ट टेक्नोलॉजी स्टूडियो में आपका स्वागत है। आज मैं आप सबके लिए एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाया हूं जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने लैपटॉप में किस तरह से लैपटॉप में आप अपना स्टोरेज बढ़ा सकते हैं। अगर मुझे इस चीज़ की ज़रूरत इसलिए पड़ी है क्योंकि मैंने अपने लैपटॉप में अभी रिसेंटली फिजिकल हार्ड ड्राइव से एक SSD में इसको अपग्रेड किया। तो जैसा कि आपको पता है कि SSDs बहुत महंगी हैं अभी फ़िलहाल, और उसके साथ साथ उनको आप के पास स्टोरेज के ज़्यादा ऑप्शंस भी नहीं होते हैं। तो आप अपनी एग्जिस्टिंग हार्ड ड्राइव को भी यूज़ कर सकते हैं अपने लैपटॉप में। एक तरीका तो आपके पास है कि आप उसको एज ए एक्सटर्नल ड्राइव यूज़ करें। दूसरा तरीका आपके पास ये है कि आप उसको आपके इसमें, जैसा कि आप सबको पता है कि पुराने जो लैपटॉप्स हैं या फिर अभी भी कई लैपटॉप्स जो आते हैं उनमें एक आपको CD ड्राइव का पोर्ट मिलता है, जो कि मेरे ख्याल से बहुत ही कम लोग यूज़ करते हैं क्योंकि हमारे पास USB वगैरह के ऑप्शंस बहुत ज़्यादा आ गए हैं। तो आप उस CD ड्राइव की जगह पे अपनी जो आपकी पुरानी हार्ड ड्राइव है, अगर आप SSD में अपग्रेड करते हैं तो आप अपनी पुरानी हार्ड ड्राइव को, जो कि हमारी 250 GB, 500 GB, 1 TB या 2 TB की हो सकती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा स्टोरेज होता है, तो वो आप इस कैडी की सहायता से दोबारा अपने लैपटॉप पे लगा सकते हैं। तो मैं बताता हूँ आपको किस तरह से। उससे पहले मैं आपको दिखा दूँ, मैंने इसमें यहाँ ये जो इसका एग्जिस्टिंग हार्ड ड्राइव का जो इसका पोर्ट था जो लैपटॉप में इनबिल्ट है, इस पे मैंने सीगेट की SSD लगा दी है, सॉरी सैनडिस्क की SSD लगा दी है। मैं एक मिनट आपको खोल के दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं आप, इसमें मैंने एक सैनडिस्क की SSD लगा दी है। दोस्तों SSD का फ़ायदा आप लोगों को पता ही होगा। SSD का फ़ायदा ये होता है कि SSD से आपका सिस्टम फास्ट हो जाता है, क्योंकि उसमें कोई मूवेबल पार्ट नहीं होता, तो आपका सिस्टम जो है फास्ट परफॉर्म करता है। तो जब भी आप कभी अपने सिस्टम में SSD लगाएं, अपग्रेड करें आप अपने सिस्टम को आप हार्ड डिस्क वाले से SSD वाले पे, तो दोस्तों मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि अपना ऑपरेटिंग सिस्टम आप SSD में ही डालें। ये जैसे कि आप देख सकते हैं सैनडिस्क की SSD मैंने इसमें लगाई हुई है और इसी में मैंने अपना ऑपरेटिंग सिस्टम डाला हुआ है, और मैं आपको इसको फर्दर ओपन करके दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं आप, सैनडिस्क की 240 GB की हार्ड ड्राइव मैंने इसमें लगाई हुई है। तो 240 GB में अब हमारा, आपको पता है कितना काम नहीं हो पाता। आजकल हमें स्टोरेज की भी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, जिस तरह से मूवीज़ के वीडियोस के साइज़ बढ़ गए हैं या फिर और भी कई चीज़ें हैं, मल्टीमीडिया का साइज़ बढ़ गया है। तो मैं इसको वापस प्लेस कर देता हूँ, ठीक है। तो ये हमारा SSD वापस लग गई है। तो आपको इसको कैडी को लगाने के लिए करना क्या है, ये कैडी आपको अमेज़ॉन या फिर फ्लिपकार्ट पे कहीं पे भी मिल जाएगी। देखिए इस पे MRP जो लिखा हुआ है 995 लिखा हुआ है। मैंने अराउंड 700 के आसपास इसको परचेज़ किया था, और अगर आपको चाहिए तो मैं इसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो इसको CD ड्राइव को ओपन करने के लिए आपको करना क्या है कि हर एक इसमें देख सकते हैं आप, एक यहाँ पर एक ड्राइव का आइकन बना होगा इस जगह पे। आपको जूम करके दिखा देता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, इसमें एक ड्राइव का आइकन बना होगा इस तरह से, और उसके बगल में एक स्क्रू होगा जिसको कि आपको अनस्क्रू करना है। इसको आप ओपन करेंगे इस तरह से, और ऐसे ही ड्राइव का ये हिस्सा निकला है बाहर, इसको आप पुश कर देंगे बाहर की ओर। दोस्तों हर एक लैपटॉप में अलग आपका मैकेनिज्म हो सकता है, देखना आपको उसको देखना पड़ेगा। तो इस तरह से आपका CD-ROM जो है वो बाहर आ जाता है। उसके बाद आपको करना क्या है, इसमें कुछ ये आपको रिटेन करना है। ये जो आपका बाहर एक्सटर्नल जो फेस होता है ये रिटेन करना है आपको, ये आपको अपने कैडी में ट्रांसफ़र करना है। तो इसके लिए आपके यहाँ पर कुछ लॉक्स होते हैं, ये आपको लॉक्स ओपन करने हैं। प्लस इसमें आप इसको धीरे से अगर बाहर की ओर पुल करेंगे, या फिर आप लॉक देख सकते हैं अपने इसमें, ठीक है। आप लॉक
को प्रेस करके इसको आप बाहर निकाल सकते हैं। तो इसमें इधर पे लॉक है, मैं इसको प्रेस करके बाहर निकाल लेता हूँ। ये देखिए इस तरह से बाहर हो गया है। और दूसरी चीज आपको ये पीछे वाला हिंज आपको निकालना है जो कि आपका लैपटॉप में कनेक्ट होगा। तो ये इसमें 3 स्क्रू हैं, तो आप इनको ओपन करके इसको बाहर निकाल सकते हैं। इसको आप निकाल लीजिए और स्क्रूज को इसके आप बहुत ही संभाल के रखिए, क्योंकि ये स्क्रू आपको बहुत ही मुश्किल से मिलेंगे अगर खो जाए तो इस पार्ट को हम अलग रख लेते हैं। स्क्रूज मैंने संभाल लिए हैं इसके पैनल के अंदर। तो ये देखिए ये बाहर हो गया, तो इसको आप संभाल के रख सकते हैं इसी कैडी के पाउच में। ठीक है, तो ये कैडी का पाउच आपने ओपन करना है। इसमें पीछे आपको इंस्ट्रक्शन मिल जाएंगे आपको कैसे लगाना है। तो इसको ओपन करेंगे, ये देखिए इस टाइप से पाउच है। तो मेरे केस में मेरे पास 500 GB की तोशिबा की हार्ड डिस्क है। तो आपको इसमें इसके पोर्ट्स देख लेने हैं, ये आपका डेटा और पावर का पोर्ट, उसी के हिसाब से आपको इसको इंसर्ट करना है अंदर। आप इसको इस तरह से इंसर्ट करेंगे। इंसर्ट करने के बाद 2 स्क्रू इसके इधर हैं और 2 स्क्रू इसके इधर हैं। तो आपको स्क्रूज को टाइट कर लेना है पहले। इसके बाद हमें ये जो हिंज हमने निकाला था, जो लॉक हमने निकाला था, इसको आपको लगा देना है, ब्रैकेट जो है लॉक का। इस तरह से आपको स्क्रूज को टाइट करके ब्रैकेट को लगा लेना है। इसके बाद आपको इसका जो फ्रंट आपका फेस है इसको लगाना है। इसके लिए आप इसके होल्स को देख के आप इसको डाल सकते हैं। देखिए इसमें इस तरह से होल है, ये साइड लॉक है और ये इसका इधर से है। तो इसको इंसर्ट करके इस साइड से प्रेस कर देंगे तो ये फिट हो जाएगा। तो ये सिर्फ एक्सटीरियर लुक्स के लिए है, बाकी इसका कोई काम नहीं है। तो इसके बाद हम अपने हार्ड ड्राइव को इंसर्ट कर लेंगे। इंसर्ट करने के बाद हम ये स्क्रू फिट से टाइट कर देंगे। तो ये हमारा फिट हो चुका है। जैसा कि आप इस साइड से देख सकते हैं, आपको कुछ भी पता नहीं चलेगा। आपने इसमें CD-ROM निकाल के हार्ड ड्राइव डाल दिया है। ठीक है, तो इसको वापस पैक कर लेते हैं। ये पैक हो चुका है और मैं आपको इसको बूट करके दिखा देता हूँ। आप बूटिंग देख सकते हैं इसकी कितनी फास्ट है। इसमें विंडोज 10 है और आप इसकी बूटिंग देख सकते हैं कितना फास्ट है SSD लगाने के बाद। प्लस हमें एडिशनल 500 GB स्टोरेज भी मिल चुका है। ये वीडियो में बिना स्किप करे आपको बूटिंग प्रोसेस दिखा रहा हूँ। बूटिंग इसका आपको कितना फास्ट दिखेगा। देखिए सिस्टम बूट हो चुका है हमारा। और मैं आपको ड्राइव का दिखा देता हूं। तो ड्राइव्स के लिए आप कंप्यूटर मैनेजमेंट में जा सकते हैं या फिर आप कमांड रन कर सकते हैं, diskmgr.msc। देख सकते हैं आप इसमें ड्राइव्स बनी हुई है। मैंने इसमें ड्राइव का नाम चेंज करके मैकेनिकल कर दिया है ताकि पता चले कि कौन सा SSD वाला है और कौन सा मेरा सिस्टम वाला है। तो ये देख सकते हैं आप इधर जो आपको दिखा रहा है बेसिक डिस्क 0 दिखा रहा है। डिस्क 0 मतलब ये SSD है, 223 GB दिखा रहा है। दूसरी डिस्क 1 देख सकते हैं आप 265.76 GB दिखा रहा है, जो कि 500 GB है। तो ये देख सकते हैं आप दोनों ड्राइव्स आ चुकी हैं और प्रॉपर वर्क करती हैं। देख सकते हैं आप इस तरह से। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। अगर आपका कोई सवाल हो, कोई कमेंट हो तो प्लीज कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अगर आपको कोई हेल्प चाहिए
इसको अपने सिस्टम में इसको सेटअप करने के लिए, तो मैं आपकी हेल्प कर सकता हूँ। आप कमेंट करिए और वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक यू वेरी मच।